दिख नहीं रही है, देख मेरे पास कुछ है। हाँ यही आदमी जिसके कारण हम ब्लॉग शुरू नहीं कर पाए। प्रेसिडेंट आ रहेंगे तो प्रेसिडेंट से मिलने आ रहेंगे, नए कपड़े आज हम पूरे MPCTR बटालियन के कैडेट्स हैं और आज आ रहे हैं हमारे उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी, तो आज हम उनके स्वागत के लिए ये हमारे सारे कैडेट्स हैं और ये हम लोग सब जा रहे हैं स्वागत के लिए। और आज हमारे चीफ मिनिस्टर श्री शिवराज सिंह चौहान जी आ रहे हैं, तो आज हम सब स्वागत करेंगे उनका और ये सब हमारे कैडेट्स हैं। हम लोग नहीं जाते इधर गड्ढे में, गड्ढे एक बजे तक रहेगा, बात थोड़ा बहुत ओपन होने अरे जल्दी अरेंज करो ना। There is a higher court than all courts of justice, that is the court of the parliament. Now, if it's that which determines whether you are a good man or not, I think it remains to you. Umesh, and if you ignore half the population, what is the progress you are talking about? Please welcome His Excellency Shri Jagdeep Dhanakar Ji. And may I request everybody to kindly rise for the national anthem. ...1998 was the architect of a report that became instrumental in shaping a new, stronger anti-rape law in the country. Justice Verma also served as the chief of the National Human Rights Commission and was the first head of the News Broadcasting Standards Authority. And today, to pay homage to the great personality who was the legacy of fearlessness, we are privileged to have the honorable presence of such eminent dignitaries. And I would now like to request Sri Vivek Tanka, Chairman Justice Verma Memorial Committee, to kindly do the honors of welcoming and felicitating our Honourable Chief Guest, His Excellency Sri Jagdeep Dhanakar Ji, the Honourable Vice President of India. A very warm welcome to you, sir. Thank you, Mr. Dhanakar, for doing your honours. I would now invite Advocate R.K. Singh Saini, President, District Advocates Bar Association, to kindly welcome His Excellency Sri Mangubhai Patel, the Honorable Governor of Madhya Pradesh. A very warm welcome to Your Excellency. I would invite Advocate Varun Tanha to do the honours of welcoming Sri Shivraj Singh Chauhan Ji, the Honourable Chief Minister of Madhya Pradesh. We welcome the Honourable Chief Minister of Madhya Pradesh. I would now request Advocate Sanjay Verma, President, High Court Bar Association, to welcome Honorable Justice Sanjay Kishan Kaulji, Honorable Judge, Supreme Court of India. What is this? Oh,
Many congratulations to you. And may I now invite Advocate Shreya Dharmadhikari to welcome Honorable Justice Ravi Malimatri, Honorable Chief Justice of Madhya Pradesh High Court. Now, ladies and gentlemen, on behalf of the city of Jabalpur, Mayor of Jabalpur, to kindly do the honors of presenting a coffee table book on Jabalpur and a book on judicial history and courts of Madhya Pradesh to our Honorable Chief Guest, His Excellency Sri Jagdeep Dhankarji, the Honorable Vice President of India. Judicial history and courts of Madhya Pradesh, Mulatah. व्यापक इतिहास के साहित्य में नील का पत्थर एवं सौ से अधिक विशेषज्ञों के श्रम एवं न्यायाधीशों के मार्गदर्शन के बगैर एक अद्भुत है. We now present to His Excellency श्री मंगूभाई पटेल, ऑनरेबल गवर्नर ऑफ मध्य प्रदेश. Now felicitate Honorable Chief Minister of Madhya Pradesh, Sri Shivraj Singh Chauhan ji. Now I'd like to honor and felicitate Honorable Judge Supreme Court, Justice Sanjay Kishan Kaul ji. Now felicitate the Honorable Judge Supreme Court, Honorable Justice J.K. Maheshwari. We now honor and felicitate Honorable Chief Justice of Madhya Pradesh High Court, Honorable Justice Ravi Malimatri. The mayor for doing the honors. Thank you very much indeed, sir. And ladies and gentlemen, as is customary, we begin an auspicious occasion by lighting the ceremonial lamp and invoking the gods and goddesses and seeking their blessings. I now have the proud privilege of requesting the Honorable Vice President of India and eminent dignitaries on the dais to kindly do the honors of lighting the ceremonial lamp and formally inaugurating today's event. And ladies and gentlemen, please put your hands together on the ceremonial inauguration of the first Justice Jail by Montmorey Lecture. The sharing of energy. Each railway lit is sharing and transforming of knowledge. We would thank our Honorable Vice President of India and or kiske liye Justice G.S. Verma, the iconic man of this place. सर 70 के दशक और 80 का दशक में वो मध्य प्रदेश के जस्टिस शिवराज जी हमारे चीफ मिनिस्टर स्टेट की. मैं ये कह सकता हूं कि मैंने उनकी संवेदनशीलता देखी थी,
जो 15 साल से हम राहत के मिशंस कर रहे हैं, उन राहत के राहत स्टैंड पर रोटरीज एक्टिव हैंड्स आर टचिंग एंड उन मिशंस में जो हम 15 साल से कर रहे हैं, कम से कम 5 लाख मरीजों तक हम पहुंचे, 30 से 50 हजार सर्जरी में प्रोसीजर्स किए, और वो सब बिना शिवराज जी के हो नहीं सकते थे। पूरा स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन हम लोगों को उस चीज के लिए सपोर्ट करता है। थैंक यू वेरी मच सर एंड वेलकम टू यू। जस्टिस संजय किशन कौल साहब, उनका ननिहाल भी मध्य प्रदेश में है और ससुराल भी मध्य प्रदेश में है। ननिहाल तो जबलपुर में, 60 के दशक में 1958 के बाद अपने नाना नानी के पास हर दिसंबर में वो जबलपुर आते थे और बहुत अच्छे याद या संस्मरण है जबलपुर के, जो वो आपको खुद बताएंगे। आई एम श्योर ही वॉज अ स्कॉलरली प्रेजेंस एज अ मेंबर ऑफ गुवाहाटी इन दिल्ली हाईकोर्ट एंड आई रिमेंबर देयर वॉज नॉट अ सिंगल इलेक्शन विच ही डिडंट कॉन्टेस्ट इन द बार एसोसिएशन। मैं जब भी पता चला करता था, कभी वो सेक्रेटरी के लड़ रहे हैं, कभी ट्रेजर बन रहे हैं, कभी बार काउंसिल का चुनाव, और जीतते थे। सो ही इज नॉट ओनली अ गुड लॉयर बट ऑल्सो हैड अ प्रेजेंस इन द बार काउंसिल एंड बार एसोसिएशन। ही लेफ्ट डीप इम्प्रेस। इस कार्यक्रम में पधारे हुए भारत के सम्मान्य उपराष्ट्रपति, जो आपके परिवार से जानते हैं, सुप्रीम कोर्ट के बहुत अच्छे अधिवक्ता रहे हैं, बहुत सहज हैं, सरल हैं, विनम्र हैं, और मध्य प्रदेश में पहली बार आए हैं। मैं केवल अपनी ओर से नहीं, केवल आपकी ओर से नहीं, मध्य प्रदेश की 8.5 करोड़ जनता की ओर से मध्य प्रदेश की धरती पर उनका हृदय से स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं, और तालियां बड़ा मध्यप्रदेश वाली बजट है। हमारे बीच उपस्थित मध्यप्रदेश के कर्मठ और SSP राज्यपाल माननीय मनुभाई पटेल जी, माननीय न्यायाधीश सुप्रीम कोर्ट श्री संजय किशन कौल जी, मध्यप्रदेश की धरती से ही जो आते हैं, माननीय न्यायाधीश सुप्रीम कोर्ट श्री JK महेश्वरी जी, मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश श्रीमान रवि मलिमथ जी, आदरणीय विवेक तनखा जी जो चेयरमैन है जस्टिस JS वर्मा मेमोरियल कमेटी के और राज्यसभा के सांसद, आदरणीय विजय चौधरी जी, शशांक शेखर जी, इस अवसर पर कई हस्तियां यहां उपस्थित हैं, आदरणीय श्रीवास्तव जी, मैनन जी सहित अनेकों ऐसे लोग हैं, उन सबको मैं प्रणाम करता हूं। सुब्रा वर्मा जी भी यहां उपस्थित है, मैं उनका भी अभिनंदन करता हूं, उनका भी यहां स्वागत है। मित्रों, जस्टिस वर्मा जैसा मैंने प्रारंभ में बताया मध्य प्रदेश की धरती से आते थे, अभिवेक्य भी कह रहे थे वो इतने सख्त और कठोर थे कि जूनियर उनके सामने थर थर कांपते थे, लेकिन अपने फैसलों से उन्होंने ऐसे उदाहरण प्रस्तुत किए जिसको ये देश कभी भूल नहीं सकता। पूरा देश उनके कई फैसले ऐसे थे जिन्होंने ये स्थापित कर दिया कि रूल ऑफ लॉ, रूल बाय लॉ को कैसे फॉलो किया जाता है। मैं बहुत विस्तार में नहीं जाऊंगा, लेकिन 1997 में महिलाओं के गौरवपूर्ण जीवन जीने के लिए मौलिक अधिकार को सुरक्षित बनाने वाला उनका एक बड़ा फैसला विशाखा केस में आया था। आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं विशाखा केस की सुनवाई के दौरान कामकाजी बहनों के यौन उत्पीड़न को रोकने के लिए उन्होंने जो गाइडलाइन बनाई वो आज पूरे देश में विशाखा गाइडलाइन के रूप में लागू की गई है। इस गाइडलाइन के आधार पर
भारत की संसद ने क्रिमिनल लॉ में कई आवश्यक संशोधन किए थे। मित्रों, आप मुझसे ज्यादा जानते हैं, महिलाओं के हक में 2012 में उनकी कलम से जो अनुशंसाएं निकली उसके लिए पूरे देश जस्टिस वर्मा का सदैव ऋणी रहेगा। जस्टिस वर्मा ने निर्भया कांड के कलंक को धोने और ऐसी घटनाएं आगे ना हो इस दिशा में जो योगदान दिया है उसे ये देश कभी भुला नहीं पाएगा। न्यायपालिका के क्षेत्र के विस्तार में जस्टिस वर्मा जी का योगदान सदैव याद रखा जाएगा। 1912 में निर्भया कांड ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था और तकलीफ की बात यह है कि आज भी इस तरह की घटना कभी कभी देश में घटती रहती है। इसके बाद क्रिमिनल लॉ में संशोधन के लिए जस्टिस वर्मा जी की अध्यक्षता में एक पैनल का गठन किया गया था जो कि वर्मा पैनल के नाम से जानी जाती है। इस पैनल द्वारा जो अनुशंसाएं की गई उनको स्वीकार करते हुए केंद्र सरकार ने कानून में आवश्यक संशोधन किए थे और वे कुछ ऐसे संशोधन हैं जो भारतीय न्याय व्यवस्था में मील के पत्थर के रूप में जाने जाते हैं। इस संदर्भ में मैं केवल एक निवेदन, क्योंकि आज संयोग से न्यायपालिका भी है, विधायिका के भी कई मित्र यहां बैठे हुए हैं और कार्यपालिका के लोग भी कहीं ना कहीं भले कम संख्या में हो लेकिन आज यहां बैठे हुए हैं। सचमुच में हम सबके मन में एक बड़ी चिंता है। अभी अभी भोपाल में घटना घटी, आप लोगों ने पढ़ा Vice President of India, Honorable Chief Minister called me that after my home state, I must visit Madhya Pradesh. I have fulfilled the promise and it was catalyzed by Subraji and Vivek. Honorable Governor of Madhya Pradesh, श्री मांगू भाई पटेल जी, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ मध्य प्रदेश शिवराज सिंह जी चौहान, ऑनरेबल जस्टिस संजय किशन कौल जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, ऑनरेबल जस्टिस जेके महर्षि जी जज सुप्रीम कोर्ट, ऑनरेबल जस्टिस रवि मलिमथ चीफ जस्टिस ऑफ मध्य प्रदेश हाई कोर्ट, रिटायर्ड जजेस ऑफ दिस कोर्ट, सिटिंग जजेस ऑफ दिस कोर्ट, चीफ जस्टिस कलकत्ता हाई कोर्ट श्रीवास्तव जी, चेयरमैन एएफटी मनन सर, ऑनरेबल मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट, एंड आई कैन टेल यू इफ यू फाइंड मी समवॉट लो इन स्पीड इट इज ऑन अकाउंट ऑफ 3 मेंबर्स ऑफ राज्यसभा बीइंग प्रेजेंट हियर। राजीव शुक्ला एंड कार्तिकेय शर्मा। The session will start in November. I do hope they will get lot of inspiration from erudite scholarly address by Justice Kaur, but are present here and is in the Lok Sabha. Vivek Chaudhary ji, Chairman Bar Council, members of the Bar Council, senior advocates,